दोस्तों, आखिर क्यों छींक कभी रोकनी नहीं चाहिए। छींक बहुत तेज दबाव से निकलती है और इसे जबरदस्ती रोकने से अंदरूनी चोट लग सकती है। दरअसल छींक की स्पीड 160 किलोमीटर पर आवर तक होती है। अगर इतनी तेज हवा जबरदस्ती रोकी जाए तो इससे कान के पर्दे फट सकते हैं, आंखों की नसें डैमेज हो सकती है और यहाँ तक कि ब्रेन ब्लीडिंग तक का खतरा हो सकता है। इसलिए अगली बार छींक आए तो उसे रोकने की गलती कभी मत करना।